पैन में ऑयल गरम करके टमाटर को 2 पीसेस में डिवाइड करके उसे ढककर सेक लगाएंगे जब तक कि वो सॉफ्ट ना हो जाए। और जब सॉफ्ट हो जाए तो इनका एक एक करके छिलका उतार लेंगे। तो अब आपको करना क्या है, इन टमाटोज़ को बिल्कुल ही मैश कर देना है, इतना कि इनका कोई भी हार्ड पार्टिकल बचे ही ना। अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सबसे पहले फ्रेश कोरिएंडर, प्याज, ग्रीन चिली, नमक, रेड चिली पाउडर और इसको ढककर 5 मिनट तक पकाएंगे। गैस बंद करके लेमन स्क्वीज़ करेंगे। इसमें आपको स्पाइसी, टैंगी, चटपटा सा फ्लेवर आएगा। एंड योर डिलीशियस टोमेटो चटनी इज़ रेडी टू सर्व। इसे रोटी या चावल के साथ खाएं। इट्स टू यमी। थैंक्स।